हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑक्सफोर्ड ज्ञान। तो आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बात करने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। और इस ऐप को मैं खुद ही यूज़ करता हूं। जी, मैं बात कर रहा हूं कि मतलब कोई भी वॉलपेपर या रिंगटोन कैसे डाउनलोड करें। तो आप लोग कोई भी वेबसाइट या क्रोम पे कहीं भी सर्च करते हो कि वॉलपेपर एंड रिंगटोन कहाँ से डाउनलोड करें, और यूट्यूब पे भी आप सर्च करते होंगे कि रिंगटोन एंड वॉलपेपर्स कहाँ से डाउनलोड करें। तो मैं आपको ऐसे इसी एक ऐप के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है, बहुत ही यूज़फुल है। एंड आपको वहाँ पे बहुत कूल एंड एचडी क्वालिटी के वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स भी मिल जाएंगे। तो इस ऐप को मैं खुद यूज़ करता हूँ। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए करना क्या है, आपको अपने प्ले स्टोर में चले जाना है। आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। तो हम अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे एंड सर्च करेंगे ZEDGE। ये ऐप का नाम है, तो आपको सर्च कर लेना है इसको। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा ऐप शो हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ऐप शो हो रहा है। तो मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे कि कैसे काम करता है, क्या फीचर्स है इसके। और ऐप का जो रेटिंग है वो भी बहुत बढ़िया है। तो देखते हैं 4.3 का रेटिंग है एंड बहुत यूज़फुल, एंड मैं भी इसको यूज़ करता हूँ। तो चलिए ओपन करते हैं और इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो इसको ओपन कर लेना है आपको। तो ये ओपन हो रहा है। तो अगर आप मेरे चैनल पर भी न्यू हैं तो मेरे चैनल को सपोर्ट एंड लाइक एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो ये कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आप डाउनलोड करोगे, जो भी परमिशन मांगेगा आप दे दीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो गया है और यहाँ पे शो हो रहा है वॉलपेपर का। तो इसके ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। अगर आपको वॉलपेपर डाउनलोड करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितने कूल एंड एचडी क्वालिटी के बेस्ट वॉलपेपर्स यहाँ पर शो हो रहा है। तो आपको जिस क्वालिटी के जो भी वॉलपेपर आपको अच्छा लगे आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो डाउनलोड करेंगे कैसे, जैसे आपको लगाना है तो उसके ऊपर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे वॉलपेपर्स इसी कैटेगरी के हैं। तो जैसे मुझे ये वॉलपेपर अपने होम स्क्रीन पर लगाना है, तो इसके यहाँ पे इस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे देखिए कई ऑप्शंस आ रहे हैं। सेट वॉलपेपर, सेट लॉक स्क्रीन, सेट बॉथ, एडजस्ट, सेव टू मीडिया, यानी कि आप अपने इसको अपने मोबाइल यानी डिवाइस में भी सेव कर सकते हैं। तो मैं इसको सेट वॉलपेपर पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं वॉलपेपर अपडेट हो रहा है, मतलब ये अभी सेट हो जाएगा। तो चलिए और भी मैं बात कर लेता हूँ रिंगटोन्स के बारे में। तो आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे कुछ एड्स भी होगा, आपको यहाँ पे कट कर देना है। रफ्तार लेकर आया मुझे। आपको इसको कट कर देना है यहाँ से ऊपर से। तो इसमें एड्स आएंगे, आपको उसको हटा देना है। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐप मतलब वॉलपेपर्स हैं। फिर आपको अगर जैसे रिंगटोन्स मतलब रिंगटोन भी सर्च करना है, कोई रिंगटोन आपको ऐड करना है, तो बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी की एकदम बढ़िया से रिंगटोन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे 3 लाइन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है ऊपर। तो इस पर क्लिक करने के बाद फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन साउंड्स, गेम्स, यानी कि यहाँ पे कई सारे फीचर्स दिए हुए हैं। तो आपको यहाँ पे रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे रिंगटोन्स हैं बहुत अच्छे। तो मैं आपको सुना भी देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये रिंगटोन भी बजाया था, तो ये 24 सेकेंड का है। तो उसको डाउनलोड कैसे करना है, आपको इसी के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे और भी कई सारे यहाँ पे मिल जाएगा रिंगटोन। तो इसको आपको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको इस पर यहाँ पे टच करना है। टच करने के बाद फिर आप यहाँ देख सकते हैं सेट रिंगटोन, सेट नोटिफिकेशन, सेट अलार्म साउंड, सेट कॉन्टेंट, रिंगटोन, सेव टू मीडिया फोल्डर, कई सारे फीचर्स हैं आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो बहुत अच्छा ऐप है, मैं भी इसको यूज़ करता हूँ। तो आप भी यूज़ कर सकते हो, बहुत बड़ी बढ़िया ऐप है। तो
अगर आप हमारे चैनल पर भी न्यू हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।